ऐसे जा ही रहा होता हूँ तभी मुझको किस कार का पहिया मिलता। अरे ये किस कार का पहिया है। मैं इसके आगे जाता हूँ तभी मुझको एक कार भी पड़ा हुआ मिल जाता। अब कुछ भी हो, ये कार और पहिया तो मेरे ही हो गए। इसको अपने स्टूडियो में लेके चलता हूँ। ये कुछ भी हो जाए ये तो मेरा ही है, मैं किसी को नहीं दूंगा ये कार। इसका पहिया तो टूटा है, क्या करूँ क्या करूँ क्या करूँ। चलो उसका रिपेयर करते हैं। आप फिर से वीडियो लाइक करना भूल गए, लाइक करिए, देखिए कितना मजा आता है लाइक करने में। वो उल्टा करके हम लोग इसका पहिया कुछ इस तरह से लगा देंगे, हम लोग का कार चल पड़ा।